साउंड इफेक्ट जो किसी भी वीडियो को और भी ज्यादा इंटरेस्टिंग और एंगेजिंग बना देती है। और मैं अपनी वीडियोस में सारी साउंड इफेक्ट यूट्यूब से ही उठा के डालता हूँ। लेकिन आज मैं घर पर ही कुछ चीजों की मदद से साउंड इफेक्ट को बनाने वाला हूँ और लास्ट में उससे फाइनल प्रोडक्ट। सबसे पहले मैंने घर की चीजों की मदद से ही साउंड इफेक्ट बनाने का ट्राई किया, जैसे कि इस पेपर को फाड़ते हुए और इसकी बॉल बनाते हुए। और फिर मैंने एक गिलास लिया और उसको चम्मच से मारते हुए उसको साउंड रिकॉर्ड किया। एंड टिंग की आवाज के लिए मैंने एक कॉइन लिया और उसको टॉस किया। फिर मैं घर के बाहर चला गया और भी ज्यादा इंटरेस्टिंग साउंड इफेक्ट ढूंढने के लिए। और यहाँ पर एक सूखी लकड़ी को तोड़ने की, दो पत्थरों को आपस में मारने की और इन झाड़ियों को हिलाने की और थोड़ी सी एडिटिंग करने के बाद तैयार है हमारे साउंड इफेक्ट।